चाय और मेरी दोस्ती। हमारी मुलाकात बहुत पुरानी है। सर्दियों का जन्म था मेरा, सो मेरी दादी ने मुझे उससे बहुत जल्दी मिलवा दिया था। मैं उससे तब मिला था जब मैं किसी और रिश्ते को जानता भी नहीं था। और ज्यों-ज्यों उम्र अपने तेज कदमों से बढ़ती गई, मुझे उसकी और ज़रूरत पड़ती गई। ज़रूरत कब मोहब्बत बन गई पता भी ना लगा। हाँ, मैं उसे अपनी पहली मोहब्बत कह सकता हूँ। हाँ, मैं उसे अपनी पहली मोहब्बत कह सकता हूँ, या वो साथी भी कह सकता हूँ जो शाम के वक़्त हमारी छत पर मुझे समझा करता था। क्या-क्या ना मैंने साझा किया है उसके साथ ये ना पूछो। क्या-क्या ना मैंने साझा किया है उसके साथ ये ना पूछो, और फिर प्रतीक्षाओं में तो उसका होना ज़रूरी था। दोस्तों के बीच भी उसका होना ज़रूरी था। मैं उसके साथ सो भी सकता था और जाग भी सकता था। मैं उसके साथ सो भी सकता था और जाग भी सकता था। बहुत ख़ास रिश्ता रहा है हमारा। यूँ भी लगता था कि कभी उसके सिवा और कुछ ज़िंदगी माँगती भी न थी। ख़ैर, मैं उससे उतनी वफ़ा न रख सका जिस शऊर से उसने मुझे अपना माना था। मैं भी शहर की तमाम गलियों से गुज़रकर फिर उसी के पास पहुँच गया आखिर। और लौट आई मोहब्बत की तरह मैं उससे यूं जा मिला कि जैसे अब हमें जुदा करना आसान न हो। मैं उसकी खुशबू से दीवाना हुआ जाता हूँ। मैं उसकी खुशबू से दीवाना हुआ जाता हूँ। चूम लेता हूँ उसे, अपने अंदर समा जाता हूँ। दिन में कई बार उससे मिलना होता है। दिन में कई बार उससे मिलना होता है। उल्फत में दीदार का मज़ा अपना होता है। अब यह नामुमकिन है कि कोई और आएगा हमारे बीच। अब यह नामुमकिन है कि कोई और आएगा हमारे बीच। हम सफ़र हैं हम इस ज़िंदगी के, रहते हैं अपने दायरों को खींच। एक दूजे से बंधकर ही हम आज़ाद महसूस करते हैं। एक दूजे से बंधकर ही हम आज़ाद महसूस करते हैं। वक्त देते हैं इस रिश्ते को, खुद को यूं महफूज रखते हैं। चाय और मेरी दोस्ती अब इतनी मुकम्मल हो गई है। चाय और मेरी दोस्ती अब इतनी मुकम्मल हो गई है। कभी कभी तो लगता है कि चाय से सच्ची मोहब्बत हो गई है। कभी कभी तो लगता है कि चाय से सच्ची मोहब्बत हो गई है। चाय और मेरी दोस्ती। मेरी ये कविता आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अपना समर्थन देने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें। बहुत बहुत धन्यवाद।